नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम इंशाअल्लाह सपिस्तान के बारे में बात करेंगे कि इसके फ़वाइद क्या हैं और ये किस किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सपिस्तान ये फ़ारसी का लफ्ज़ है, अरबी में इसको वबक बोलते हैं, सिंधी में लहसूड़ा, हिंदी में लसूड़ा, गुजराती में जो इसका नाम है वो नानो गंडी है, बंगाली में बहुबार, अंग्रेजी में इसको सिलेटी फोलिया बोलते हैं। दरख्त की बात करें, अगर इसकी माहियत की बात करें तो ये एक फलदार दरख्त है और इसका जो कद है दरख्त का, जो इसकी ऊंचाई है, हाइट है इसकी, वो 40 से 45 फीट होती है। इसके जो पत्ते होते हैं वो पलास के पत्तों की तरह होते हैं, कदरे छोटे होते हैं और जो इसके फूल होते हैं वो सफ़ेद रंग के फूल होते हैं, गुच्छों की शक्ल में लगते हैं और फल जो होता है वो भी इन्हीं फूलों की तरह गुच्छों की शक्ल में लगता है। फल शुरू में अनोला के फल की तरह होता है लेकिन कदरे थोड़ा सा छोटा होता है अनोला के फल से, और कुछ इसमें मखरूती शक्ल के होते हैं और बाद इसमें बड़े गोल जो गोल बेरी का बेर होता है और बड़े साइज में होता है, उस जैसे होते हैं। शुरू में जब ये कच्चे होते हैं तो इनका रंग सब्ज होता है, पकने पे इनका रंग जर्द होता है। मजाज की बात करें तो मजाज इसका मोतदिल है, गर्मी सर्दी ये इसमें मोतदिल रहता है। दर्जा अव्वल में तर है, इसीलिए गर्मी सर्दी में इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, शुरू से ही इसका इस्तेमाल होता आ रहा है। अगर ज़माना कदीम की बात करें तो अरबी और फारसी में इसके बारे में किताबों में काफ़ी कुछ लिखा गया है। अरबी में के जो हाजी ज़ैनुल कितार 1368 में उन्होंने अपनी किताब इख्तियारात बई में बहुत कुछ इसके बारे में लिखा है और काफ़ी सदियों से इत्तबा इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। तो इसके अफ़ाल में जो है मलियन हल्को सदा है, सफरा की ज़्यादती को, हिद्दत को कम करता है, प्यास को कम करता है, पेचस को ख़त्म करता है, बंद करता है, चाहे वो खूनी हो चाहे सफरावी हो। इस्तेमाल में ये है कि जब ये फल पकता है तो दूसरे फलों की तरह ही इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसका जो जायका होता है वो बहुत मीठा होता है, शीरी होता है, लेसदार होता है। इसका जो लेसदार गूदा होता है वो शफाफ होता है और गुठली के इर्द गिर्द लिपटा हुआ होता है। तो जर्द होने पे, पकने पे फिर इसका इस्तेमाल किया जाता है। बच्चे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बूढ़े भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसके रोज़ाना के तौर पे 9 से 15 दाने खाए जाएं तो जरियान एहतलाम जो जवान लोगों में मर्ज रहाक हो जाता है जरियान का, एहतलाम का, तो इंशाअल्लाह सपिस्तान इसका किला कमा करता है। रिक्ते मनी को, मनी का जो रकीक हो जाना, पतला हो जाना, उसको ये ठीक करता है, मादा मुनैया को गाढ़ा करता है। अब इसके दूसरे जो इस्तेमालात हैं वो भी कमाल के हैं कि सीने में आपके जकड़न हो गई है, खांसी हो गई है, तो खांसी के लिए बहुत मुफीद है। बलगमी हो गई है क्योंकि मुनफ़्फ़स से बलगम है, तो बलगम भी आपकी बाहर निकाल फेंकता है।
फेफड़ों को दुरुस्त करता है, फेफड़ों में जान आ जाती है। रेस्पिरेटरी का जो सिस्टम होता है अम्ल तनफ़्फ़ुस का, उसमें भी ये जो जिन मरीजों को दमा होता है या जिनको चलने में दुश्वारी होती है, सांस फूलता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में दिक्कत आती है, तो सपिस्तान जो है इसका जो शांदा या इसको डायरेक्ट खाने से काफ़ी फ़ायदा मिलता है। बाज़ार में पकने पे, खुश्क होने पे बाज़ार में भी आसानी से मिल जाते हैं। इनके ऊपर झुर्रियाँ होती हैं, तो पक कर ये खुश्क होकर फिर मंडियों में, बाज़ारों में आसानी से दस्तयाब होते हैं। आप इनको रात को अगर 10 दानों को भिगो दें तो सुबह उसका आप अच्छी तरह छान करके अगर मिश्री डाल करके जो शांदा पिएंगे तो आपकी हलक की जो खुश्की है उसको ज़ैल करेगा। आपके हलक के जितने मसाइल हैं, आपके खुश्क खांसी के जितने मसाइल हैं, तो इंशाअल्लाह ये सपिस्तान उनको कम करेगा। अब खांसी आपको खुश्क है या बलगमी है, तो उसके लिए मैं इसका इस्तेमाल आपको बताने लगा हूं, क्योंकि सदियों ही से इसका दूसरे अज्जा मरकब के साथ इस्तेमाल होता आ रहा है। तो दूसरे जो अज्जा मरकब हैं उसके साथ इसका जो अगर जो शानदार बनाया जाए, जिस तरह के शरबत अजाज जो मिलता है वो कमाल का शरबत होता है, तो आज मैं आपको शरबत अजाज के बारे में ही आपको बताने लगा हूं कि आप जो उसमें लसूड़ियाँ जो हैं, पिस्तान जो हैं, उसके आपने 60 दाना लेने हैं, उनाब के आपने 20 दाना लेने हैं, गोंद कतीरा, गोंद कीकर आपने 10 ग्राम लेना है, बेही दाना आपने 18 ग्राम लेना है, मलट्ठी मुकशर छिली हुई आपने जो लेनी है वो 10 ग्राम लेनी है, खतमी, खबाजी, नीलोफर, बनफशा, बल्कि आप इसमें जो मलट्ठी मुकशर छिली हुई वो भी, और जो खतमी खबाजी मैंने आपको बताई है वो भी आपने ये सब 25 ग्राम लेनी है। अब आपने रात को इन सारी चीज़ों को भिगो देना है। गोंद की कुर को और गोंद कतीरा को आपने नहीं भिगोना, उसका पाउडर करके आपने लहदा रख लेना है। सुबह फिर आपने अच्छी तरह साफ हाथों से उनको अच्छी तरह मल करके उनको आपने आग पे रख देना है। जब 2 उबाल आ जाएं तो फिर आपने उनका छान करके जड़ी बूटी को आपने फेंक देना है और दूसरी अज्जा को आपने कवाम पे लेकर आना है। उसमें 2 गुना आपने चीनी डालनी है। जब आपने देखना है कि हमारा शरबत तैयार हो गया है, कवाम हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया, तो आपने फिर उसमें गोंद कतीरा और गोंद की कर पीसी हुई आपने उनमें उसमें डाल देनी है शरबत में, तो आपका वो शरबत अजाज तैयार हो गया। तो इसका 2-2 चम्मच लेने से 3 टाइम दिन में आपको काफी फायदा देगा। अब ऐसे मरीज के जिनके मिह्दे में सोजिश रहती है, उनको बार बार जाबत रहती है, या उनको पेचस आते हैं, चाहे खून के पेचस हों, तो उन्होंने क्या करना है, इसका सपिस्तान का, खुश्क सपिस्तान का पाउडर करना है और उसमें 2 गुना शहद मिलाकर दिन में 2 बार 6-6 ग्राम इस्तेमाल करना है इंशाल्लाह मैदे के, क्योंकि मैदे की आंतों की जो खुश्की होती है लेसदार होने की वजह से ये उनको खत्म करता है। और इसके 2 फवायद हैं कि आपकी कब्ज को भी दूर करेगा और आपके पेचस के मसाइल को भी हल करेगा। पेचस की सूरत में आपको मैंने बता दिए कि 6 ग्राम सुबह शाम शहद मिलाकर आपने इस्तेमाल करना है। अब अगर ऐसी मरीजा इमराज निस्वा में ऐसी मरीजा कि जिनको हैज की ज्यादती रहती है, हैज उनको ज्यादा आता है, उनमें आयरन की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो इसमें विटामिन सी है, एक तो उनकी आयरन की डेफिशिएंसी को पूरा करेगा और दूसरा जो है, अगर उसके तने की आपने छाल खुश्क करके लसूड़ा जो बड़ा लसूड़ा हो उसकी तने की छाल लेनी है, साये में खुश्क कर लेना है, तो जितनी आपके पास छाल होगी 2 गुना आपने उसमें मिश्री डाल लेनी है, या जितनी छाल उतनी मिश्री डाल करके 10 ग्राम सुबह शाम दूध के साथ इस्तेमाल करने से हैज का मसला ठीक हो जाएगा। आप इसका अचार भी बना सकते हैं, अचार भी इसका बहुत मज़ेदार बनता है। आम गाजर के अचार में मिक्स करके भी बना सकते हैं, अलहदा भी आप बना सकते हैं। 1 किलो अचार में आपने उसमें 1 प्याली सिरके की डालनी है, 3 प्याली आपने सरसों के तेल की डालनी है, और 1 चम्मच जीरा सफ़ेद, 1 चम्मच उसमें लाल मिर्च, 1 चम्मच मेथी दाना, 1 चम्मच पीसी हुई राई डालनी है। तो आपने बनाने का जो तरीका है आसान सा है कि पहले आपने लसूड़ों को आपने उबाल करना है, जब देखना है कि नरम हो गए हैं
تو پھر آپ نے خشک کر لینا ہے. پھر دوسری ساری چیزیں جو میں نے آپ کو سرکہ بتایا ہے، تیل بتایا ہے، اور جو مرچ اور دوسرے مسالہ جات اس میں ڈال کے آپ نے برتبان کو بند کر دینا ہے، کپڑے سے اچھی طرح ڈھانپ لینا ہے. 5-6 دن کے بعد جب آپ دیکھیں گے تو آپ کا بہت اچھا اچار تیار ہو گیا ہوگا. تو آپ نے پھر اس اچار سے فائدے اٹھانے ہیں، مزے لینے ہیں. تو اس کا جو ایک خاص جو اجزاء مرکب ہے وہ، کیونکہ اس میں جو کیمیائی طور پر شکر، گوند اور لیسدار مادے ہوتے ہیں، تو اس میں ایک مجون، ایک لوک تیار ہوتا ہے، اس کا نام لوک سپستہ ہے. وہ اجمل دعا خانے کا بھی آپ کو آسانی سے ملے گا، آفتاب کرشی کا بھی ملے گا، ہمدرد کا بھی ملے گا. اور میں آپ کو گھر بیٹھے بنانے کا طریقہ بھی بتا دیتا ہوں. تو آپ نے اس میں کیا کرنا ہے، آپ نے جو سپستان ہے اس کے آپ نے 50 دانے لینے ہیں. جو اناب ہے اس میں آپ نے 20 دانے لینے ہیں. ملٹھی مکشر چھلی ہوئی آپ نے 10 گرام لینی ہے. پوست خشخاش سفید آپ کے پاس وہ بھنی ہوئی ہونی چاہیے، وہ آپ نے 10 گرام علیحدہ رکھ لینی ہے. بیج ختمی اور بیج کھیرا 4 گرام لینا ہے. بیہی دانہ جو ہے آپ نے 3 گرام لینا ہے، اور 2 کلو پانی میں آپ نے رات کو بھگو دینا ہے. صبح پھر آپ نے اچھی طرح جو میں نے پہلے طریقہ بتایا ہے کہ ہاتھوں سے اچھی طرح مل کے آپ نے آگ پہ رکھ دینا ہے. جب آپ نے دیکھا کہ ہمارا قوام گاڑھا ہو گیا ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پھر اس میں چھلے ہوئے جوں ڈالنے ہیں، اور اس میں آپ نے بادام ڈالنا ہے، گری ڈالنا ہے، اور جو آپ کو میں نے وہ پوست خشخاش جو آپ کے پاس بھنی ہوئی سفید خشخاش پڑی ہوگی وہ آپ نے ڈالنی ہے. گوند کیکر، گوند کتیرا اور 7 ملٹھی، وہ آپ نے 3 گرام اس میں، یہ ساری جو چیزیں ہیں 3 گرام آپ نے اچھی طرح پیس کر کے اس قوام میں آپ نے جو آپ کے پاس گاڑھا ہو گیا ہوگا اس میں آپ نے ڈال دینا ہے. تو پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کا وہ لوکس پستہ، اگر آپ کو شہد مل جائے تو آپ نے تھوڑا سا اس میں شہد ڈال دینا ہے. تو آپ کا وہ لوکس پستہ تیار ہو گیا. 1 چمچ صبح، 1 چمچ شام. تو انشاءاللہ آپ کے نزلہ، زکام، جو آپ کے دموی بخار ہیں اور صفراوی بخار ہیں، یہ لوکس پستہ بخاروں کو بھی ختم کرے گا. نزلہ، زکام، سینے کے جتنے مسائل ہیں، پھیپھڑوں کے جتنے مسائل ہیں، انشاءاللہ ختم کر دے گا. تو آپ نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، اچھے کمنٹ سے نوازنا ہے، لائک کرنا ہے. تو انشاءاللہ کسی اچھے نسخے کے ساتھ، کسی اچھی ریمیڈی کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اجازت چاہتے ہیں. وسلام.